discuss a very important topic. The topic is the differentiation as well as the integration. So what's all these two topics, differentiation and integration? But actually ये दोनों topics mathematics के हैं. Mathematics के main topics आते हैं differentiation and integration. But यही दोनों topic physics के almost हर topic के अंदर apply होते हैं. So today we are going to discuss the rules for the differentiation and the integration. मतलब बेटा अगर इन दोनों topics के बारे में हमें नहीं पता होगा, we are not able to do the derivatives or you can say that आगे हम जो भी derivation का part आता, we are not able to do that part. So we have to mainly emphasize on these two topics, differentiation and integration. For the bio students, these two topics are very very important. Actually क्या है, maths वाले बच्चे तो फिर भी mathematics के अंदर इन दोनों टॉपिक्स से डील को डील करते हैं, बट फॉर द बायो स्टूडेंट्स दैट इज द ओनली चैप्टर मैथमेटिकल टूल. सो वी आर गोइंग टू डिस्कस मैथमेटिकल टूल. जो बायो वाले बच्चे हैं बेटा, उनके लिए दोनों टॉपिक्स बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए हैं क्योंकि दे हैव टू डील विद दीज टॉपिक हेयर ओनली, क्योंकि आपको इस चैप्टर में ही इन दोनों टॉपिक्स को पढ़ना है और हमें इनको पूरी 11th-12th की फिजिक्स में इन टॉपिक्स को यूटिलाइज करना है. So for the bio students, once again I'm instructing you, bio students, ki please in dono topics ko differentiation aur integration ko bahut dhyan se samajhna hai. No doubt physics ke andar differentiation aur integration us level tak nahi hai jo mathematics ke andar hai, but still we have to deal with each and every formula of that. So sabse pehle aaj discussion hum start karte hain, we will discuss the concept of the differentiation. At first, what's the meaning of this differentiation? But our differentiation का मतलब होता है to split the things, to split the variables. दो सिंपल से प्रोसेस बताता हूँ. Differentiation और integration का concept क्या है? कि differentiation के अंदर हम एक बड़ी term को छोटे parts के अंदर, छोटे elements के अंदर split करते हैं. And in the integration, the reverse part of differentiation. Integration के अंदर हम छोटे-छोटे elements को combine करके एक बड़ा element बनाते हैं. So once again, differentiation के अंदर हम एक बड़े पैरामीटर को, वेरिएबल को, स्मॉल पैरामीटर्स या वेरिएबल्स के अंदर स्प्लिट करते हैं. एंड इन द केस ऑफ इंटीग्रेशन हम उन्हीं स्मॉल पैरामीटर्स को कंबाइन करते हैं इन ऑर्डर टू मेक अ लार्जर वन. सो एक सरफेस है S, अगर मैं सरफेस के छोटे छोटे एलिमेंट कट करूं, सपोज आई एम यूजिंग वन एलिमेंट ऑफ दैट, मैंने इसके एक छोटा सा एलिमेंट कट करा, लेट दैट एलिमेंट इज ds. एक एलिमेंट मैंने और कट करा, let that element is also ds. Can we say that ये total surface जो है that is made up of the small small elements. The small elements are ds, ds, ds and so on. Can we say that ये सारा का सारा surface छोटे छोटे elements से मिलकर बना हुआ है. मतलब अगर मैं इस पूरे surface को छोटे छोटे elements के अंदर, छोटे छोटे parts के अंदर spread कर दूँ, then this splitting of the larger part into the smaller element is called as a differentiation. तो उसको हम differentiation बोलते हैं. मतलब एक बड़ी body है, उसके छोटे-छोटे parts में उसको cut कर दिया जाए, उसके छोटे-छोटे elements बना दिए जाए, then that's called as a differentiation. और अगर हम क्या करते हैं, इन सारे छोटे-छोटे elements को अगर मैं combine कर दूँ, combine करके can I get the total surface as S? तो जब छोटे-छोटे elements को हम combine करते हैं, in order to get the larger one, then this process is called as a integration. So I think you, it's clear to you कि differentiation क्या होता है? एक बड़े part को छोटे parts में split करना. Just an example to understand this concept. So बड़े part को छोटे parts में split करना, that is called as a differentiation. और इन छोटे-छोटे parts को combine कर देना, that's called as a integration. So about the differentiation, इसको हम किस वे में define कर सकते हैं? Look at the board very carefully. How to use this concept? Suppose आपको कोई भी term given है, just like y is equal to fx given है. The term y is equal to fx, that is y is a function of x. Listen very carefully about the initial basic thing. The rules are okay, easy है, कोई problem नहीं है. Initial concept clear करना. Suppose it is given to us as y is equal to fx, that is y is a function of x. इसका मतलब क्या होता है कि अगर x की वैल्यू बढ़ेगी तो डेफिनेटली y की वैल्यूज भी बढ़ेंगी. वंस अगेन y इज अ फंक्शन ऑफ x, यू कैन से दैट y की वैल्यू जो है वो x के ऊपर डिपेंड करती है. तो डेफिनेटली सपोज अगर x के अंदर डेल्टा x के का चेंज आ जाएगा तो ऑटोमेटिकली y के अंदर भी चेंज आएगा. कितना चेंज आ जाएगा? डेल्टा y का चेंज आ जाएगा. इट मींस अगर x की वैल्यू चेंज होगी तो उसके अकॉर्डिंगली y की वैल्यू भी चेंज होगी,
दिस इज द कॉन्सेप्ट ऑफ द वेरिएशन ऑफ वाई विद रिस्पेक्ट टू एक्स. मतलब वाई के अंदर चेंज आना कब चेंज आएगा, जब एक्स के अंदर चेंज आता है. टू राइट दिस वन एज वी हैव टू राइट दिस इक्वेशन एज डी बाय डीएक्स ऑफ वाई. Now, what's the meaning of this dy by dx? Listen very carefully. इसको क्या लिखते हैं? पहला पॉइंट तो होता है, इसको कहते हैं बेटा, इट इज द डिफरेंशिएशन ऑफ किसकी डिफरेंशिएशन, y की डिफरेंशिएशन विद रिस्पेक्ट टू किसके विद रिस्पेक्ट हो रही है, x के विद रिस्पेक्ट हो रही है. मतलब y के अंदर जो चेंज आ रहा है वो किसके कारण आ रहा है, x के अंदर आ रहा है. मतलब जितना चेंज x के अंदर आएगा उतना चेंज किसके अंदर आ रहा है, y के अंदर आ रहा है. सो दिस इज द सिंबल ऑफ डिफरेंशिएशन. वंस अगेन y डिपेंड अपॉन x. अगर x चेंज होगा तो y भी चेंज होगा. देन हाउ टू राइट इट सिंबॉलिकली, सिंबल क्या बनेगा इसका, सिंबल इज dy / dx. इन द dy / dx, d / dx इसको बेटा जो मैंने लिखा d by dx is called as the rate of change. किसका rate of change है, d by dx stands for the rate of change. किसमें change आ रहा है, y के अंदर change आ रहा है. rate of change of y with respect to किसके विद रिस्पेक्ट आ रहा है, x के विद रिस्पेक्ट आ रहा है. तो दोनों चीजें बस आपके दिमाग में रहनी चाहिए. If I'm writing d by dx, इसमें d by dx is a single term. d by dx का मतलब क्या होता है, पहला पॉइंट dy by dx का मतलब होता है डिफरेंशिएशन. किसका डिफरेंशिएशन हो रहा है, y का डिफरेंशिएशन हो रहा है. किसके विद रिस्पेक्ट हो रहा है, x के विद रिस्पेक्ट. मतलब अगर x में चेंज आ रहा है तो किस में चेंज आ रहा है, y के अंदर चेंज आ रहा है. दूसरा पॉइंट, इसको क्या लिखा जाता है, रेट ऑफ चेंज ऑफ किस में चेंज आ रहा है, y विद रिस्पेक्ट टू क्या आ रहा है, x क्या आ रहा है. फॉर एग्जाम्पल एक टर्म और लिखता हूं क्लियर करना. इफ आई राइट इट एज y इज इक्वल टू f into t. Now, can we say that y के अंदर चेंज कब आएगा, जब t के अंदर चेंज आएगा. इसमें क्या था, y के अंदर चेंज आएगा जब x के अंदर चेंज आएगा. Can we say that अगर t के अंदर चेंज आएगा तो डेफिनेटली y के अंदर भी चेंज आएगा. और you can say that y plus क्या आएगा, डेल्टा y आएगा. So when there is a change in x, there is a change in y. When there is a change in t, there is a change in y. Then can I say, जैसे मैंने इस इक्वेशन को लिखा, Can I write this term as dy by dt? Definitely, जो यहां पर वेरिएबल होगा बेटा वही डिफरेंशिएट करवाएगा. यहां पर वेरिएबल x था तो here the differentiation of y with respect to x. यहां पर वेरिएबल t है, then differentiation of y with respect to t. तो इसके लिए क्या लिखा जाएगा, Can we say that कैसे लिखेंगे हम, differentiation of y with respect to x. अब यहां पर x की जगह क्या आएगा, क्या लिखेंगे हम इसको, Is it a differentiation of y with respect to t now? उसमें लिखा था differentiation of y with respect to x. Here it is differentiation of y with respect to t. Or can I have to write this term as rate of change of y with respect to t? जैसे उसमें था rate of change. Actually rate of change का मतलब time के with respect ही होता है. So rate of change of y with respect to t or rate of change of y with respect to x. So that's about the symbolic form of this differentiation. मतलब differentiation को दो वे से लिखा जाता है. एक the rate of change इसको बोलते हैं instantaneous. Instantaneous rate of change. अब instantaneous क्या होता है? Instantaneous का मतलब होता है अचानक, एकदम से. The instantaneous part is that part where the time interval is considered to be the very very small one. मतलब एकदम से change आना, जहां पर टाइम इंटरवल बहुत कम है वहां पर चेंज आना, दैट इज कॉल्ड एज इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ चेंज. सो डिफरेंशिएशन को हम इंस्टेंटेनियस रेट ऑफ चेंज भी कहते हैं. एंड दिस इज अनदर वे टू राइट दिस पार्ट, दैट इज अ डिफरेंशिएशन ऑफ y विद रिस्पेक्ट टू x. बहुत सारे अलग अलग पैरामीटर्स यहां पर आएंगे, वी विल डिस्कस ईच एंड एवरी पैरामीटर. सो फिलहाल स्टार्ट करते हैं रूल से कि टर्म्स को डिफरेंशिएशन किस वे में करा जाता है. सो एट द स्टार्ट विद, फॉर एग्जाम्पल इसके जो रूल्स होते हैं पहले उसके ऊपर कॉन्सेंट्रेट करते हैं. So starting with the first rule, just like हमें given है y is equal to x power n. That is the first rule, the most important one, क्योंकि almost हर जगह पर इसको utilize करा जाएगा. तो सबसे पहला point क्या है? Can we say that y depend upon x? यहाँ पर y is equal to t power n भी हो सकता था, तो उसमें हम लिखते कि y depend upon t. But यहाँ पर लिखा है y is equal to x power n. It means y depend upon x. Now I have to differentiate y. With respect to x, I have to differentiate y with respect to x. So, can we say that d by dx लिख लिया? इसको हम क्या बोलते हैं? The rate of change.
किसको डिफरेंशिएट करना है, वाई को. अब पूरी टर्म बोलो, इज इट द डिफरेंशिएशन ऑफ वाई विद रिस्पेक्ट टू एक्स, और कैन आई से दैट द रेट ऑफ चेंज ऑफ y with respect to x. तो मैंने भी आपको बताया दोनों टर्म इसी के लिए ही यूटिलाइज होनी है. सो दिस इज द सिंबॉलिक फॉर्म. एट फर्स्ट यू हैव टू चेक इट आउट कि जो टर्म है वो किस वेरिएबल के ऊपर डिपेंड करती है. इफ इट डिपेंड्स अपॉन x, वी हैव टू टेक इट एज dy by dx. अगर यहां पर t होता देन वी हैव टू राइट इट एज dy by dt. सो हाउ टू राइट दिस टर्म एज द फर्स्ट रूल. बेटा x के ऊपर जो पावर है आपने पावर को आगे लेकर आना है. पावर आगे आ गई इज n x, और जो पावर है उसमें से एक माइनस कर देना है. सो द टर्म कम्स आउट टू बी n x n माइनस 1. एम आई क्लियर? सो दिस इज द फर्स्ट रूल. एग्जांपल साथ-साथ में डिस्कस करते हैं. सपोज y इज इक्वल टू x की पावर 3 है. वी हैव टू डिफरेंशिएट. नाउ टेल मी डिफरेंशिएट किसको करना है, y को. किसके विद रिस्पेक्ट करना है, x के विद रिस्पेक्ट. तो सिंबॉलिक फॉर्म क्या होगा, इज इट dy by dx. नाउ टेल मी क्या होगा रूल. पावर आगे आएगी, 3 आगे आया बेटा, x 3 में से एक माइनस करो, कैन वी से दैट कम्स आउट टू बी 2. सो द व्हाट्स आंसर, इट इज 3x का स्क्वायर. ओके, y इज इक्वल टू x की पावर -5. वी हैव टू डिफरेंशिएट y अगेन विद रिस्पेक्ट टू x. द सिंबल इज dy by dx. नाउ हाउ टू राइट दैट, टेल मी. माइनस है तो माइनस एज इट इज आ गया आएगा, तो -5 आ गया है. x की पावर -5 -1 is comes out to be -6. Am I clear? Then move on to the next one. Y is equal to x की पावर 2/3. Now हमने पॉजिटिव पावर यूटिलाइज करी, हमने नेगेटिव पावर यूटिलाइज करी, and now we are using the fraction. So once again we have to differentiate y with respect to x. The symbol is dy by dx. So how to write? Tell me. 2 by 3 as it is power आ गया है, 2 by 3 आ गया है बेटा, x as it is power में क्या करना है, 2 by 3 minus 1. So what's the answer, is it 2 by 3 x की power minus 1 by 3. So this is the differentiation of y with respect to the x. मतलब जैसे जैसे x के अंदर variation आ रहा है वैसे वैसे y के अंदर variation आ रहा है. So this is the first rule of the differentiation. The first rule is when x ki power n koi bhi power given hai, we have to differentiate this y with respect to x. I think it is clear to you now. That is, the symbol is dy by dx, differentiation of y with respect to x. This is the whole one term, this from rate of change bhi bolte hai. So d by dx is also called the rate of change of y with respect to x. Power samajh aa chuki hai beta, power aage aayegi, then power jo hai uske andar se ek minus kar dena hai, and that's about the first rule, that is x power n. Move on to the second rule. The second rule, suppose y is equal to 1 de rakha hai, or you can say that c de rakha hai, where c stands for any constant term. Suppose y is equal to c, where c is a constant, and we have to differentiate. Socho, डिफरेंशिएट करने के लिए वी शुड हैव अ वेरिएबल. वेरिएबल होना चाहिए, वो वेरिएबल एक्स है, वो वेरिएबल टी है, कुछ भी है. बट कैन वी से दैट व्हेन अ कांस्टेंट टर्म इज गिवन टू अस, सपोज 2 गिवन आए और आई हैव टू डिफरेंशिएट दिस वाई. नाउ कैन वी से दैट डिफरेंशिएशन के लिए वी शुड हैव सम वेरिएबल. यहां पर तो कोई वेरिएबल ही नहीं है. देन कैन आई से दैट इफ यू वांट टू डिफरेंशिएट, अगर मैं इसको एक्स के विद रिस्पेक्ट, सोचो अगर यहां पर एक्स नहीं है एंड आई जस्ट वांट टू डिफरेंशिएट इट विद रिस्पेक्ट टू एक्स, can we say that the answer comes out to be 0. क्यों बेटा? क्योंकि यहाँ पर x तो है ही नहीं. मैं क्या बोल रहा हूँ कि मैं चेक कर रहा हूँ कि x के चेंज होने से y में कितना चेंज आएगा. बेटा यहाँ पर तो x ही नहीं है. जब यहाँ पर x नहीं है तो x चेंज कैसे होगा, और अगर x चेंज नहीं होगा तो y कैसे चेंज होगा. That's why the important part is, ये तो सिर्फ तुम्हें समझाने के लिए बेटा, बट फिलहाल आपको याद क्या रखना है कि अगर कोई भी कांस्टेंट टर्म है, कोई भी टर्म चाहे वो प्लस में है माइनस में है, तो डिफरेंशिएशन ऑफ दैट कांस्टेंट टर्म इज ऑलवेज जीरो. दैट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट पैरामीटर जो आपको ध्यान में रखना है. पहले जल्दी से इन दोनों फॉर्मुलेस के बारे में दोबारा डिस्कशन करते हैं. द फर्स्ट फॉर्मुला इज y इज इक्वल टू x पावर n. प्लीज वॉच दिस पार्ट वेरी केयरफुली. We have to differentiate y with respect to this term that is called as a x. मतलब x के अंदर variation से y के अंदर क्या changes आएंगे. The symbolic form is dy by dx, that is differentiation of y with respect to x.
अगर वही सेम पॉइंट बेटा यहां पर y इज इक्वल टू t पावर m होता, सो आई हैव टू डिफरेंशिएट y विद रिस्पेक्ट टू द टाइम. सो कैन आई राइट दिस टर्म एज n t n माइनस 1, बट पॉइंट क्या है यहां पर y के लिए वेरिएबल क्या है t, और पिछले टॉपिक में हमने यहां पर क्या लिखा था इसका वेरिएबल क्या है दैट इज x, दैट्स व्हाई हियर आई हैव टू राइट इट एज dy बाय dt. And here I have to write it as y is equal to dy by dx. So that's the difference between these two. So, इसके अंदर हमने positive power भी utilize करा, negative power भी utilize करा, और fraction वाली terms को भी utilize करा. That's a very important part. कि the differentiation of any constant term, but ध्यान से देखना इस constant term के साथ कोई variable नहीं होना चाहिए. अगर यहाँ पर जब next point में ये हम discuss करते हैं कि अगर इसके साथ अगर कोई वेरिएबल दे रखा है देन हाउ टू सॉल्व दिस पार्ट. देन द नेक्स्ट रूल इज सपोज वी हैव अ टर्म दैट इज y इज इक्वल टू 2 इनटू x. एट फर्स्ट रूल पहले सिंपल टर्म डिस्कस करते हैं y इज इक्वल टू x, हमें सिंगल पावर गिवन है. व्हेन अ सिंगल पावर इज गिवन टू अस डेफिनेटली वी हैव टू डिफरेंशिएट y विद रिस्पेक्ट टू x. कैन आई हैव टू राइट द टर्म एज dy / dx. सो हाउ टू राइट दिस टर्म एज dy by dx can we have, जब आपको एक सिंगल टर्म दे रखी है बेटा, सिंगल पावर दे रखी है, तो याद रखना उसका डिफरेंशिएशन क्या होता है. द डिफरेंशिएशन ऑफ दैट टर्म इज 1. कैसे आया बेटा देखो, इफ y इज इक्वल टू x, हाउ टू राइट दिस टर्म एज इज इट dy by dx, दैट इज डिफरेंशिएशन ऑफ y विद रिस्पेक्ट टू x. इसको क्या लिखा जाएगा, इज इट dx by dx, क्योंकि डिफरेंशिएट किसको कर रहे हो, y को कर रहे हो. मैंने d by dx लिखा, y की वैल्यू बेटा क्या है बोलो, x है. तो इज इट बिकम dx by dx, dx से dx कैंसिल हो गया. तो कैन वी से दैट व्हेन अ सिंगल पावर इज गिवन टू अस, तो उसका डिफरेंशिएशन हमेशा क्या होगा, 1 होगा. द पावर शुड बी पॉजिटिव ओनली. अगर यहां पर माइनस 1 होता तो आंसर इज नॉट द सेम 1. फॉर एग्जांपल सपोज y इज इक्वल टू t गिवन है, I have to differentiate y with respect to t. Can I have to write it as dy by dt? D by dt as it is likha maine. D by dt as it is likha. Y ki value bolo kitni hai? T hai. So can we say that dt se dt cancel? So answer comes out to be 1. So mainly when the single power is given to us, positive power is given to us, a single power hai beta, to uska differentiation hamesha kitna hota hai? 1 hota hai. एक टर्म और साथ में इंक्लूड कर रहा हूं, चेक इट आउट. सपोज आपको दे रखा है y इज इक्वल टू x एंड वी हैव टू डिफरेंशिएट y विद रिस्पेक्ट टू t. अगर ये x जो है बेटा वो कांस्टेंट है, कोई भी कांस्टेंट टर्म आती है. सो अगर मुझे y को डिफरेंशिएट करना है विद रिस्पेक्ट टू t, देन आंसर कम्स आउट टू बी 0. द रीजन इज यहां पर मैं डिफरेंशिएट कर रहा हूं विद रिस्पेक्ट टू t, और यहां पर वेरिएबल क्या है, x. सो कैन वी से दैट यहां वेरिएबल x है, x के चेंज होने से y में चेंज आना था, ना कि टाइम का प्रोसेस था यहां पर. दैट्स व्हाई व्हेन y इज इक्वल टू x देन dy / dt विद रिस्पेक्ट, मतलब द डिफरेंशिएशन ऑफ y विद रिस्पेक्ट टू t कम्स आउट टू बी 0. बट अगर इसी टर्म को मैं dy / dx लिखता देन इट कम्स आउट टू बी 1. So, depend करेगा कि यहां पर कौन सा वेरिएबल है और उसके अकॉर्डिंगली ही आपको इसको डिफरेंशिएट करना है. There are the another certain rules जिसके अंदर ये भी वेरिएशन आता है, we will discuss. So, the next point is we have y is equal to 2x. We have to differentiate y with respect to x. Can I write this term as dy by dx? The proper way to solve this one is d by dx as it is with the y. Y ki value put kar raha hu, is it 2 into x. 2 is a constant, take it outside. Jo constant hota hai, ab yahan par confuse mat hona, ki maine abhi bataya tha ki constant ka differentiation 0 hota hai. Constant ka differentiation 0 hota hai beta, agar saath mein koi variable na ho. अगर यहां पर सिर्फ कांस्टेंट दे रखा है देन द डिफरेंशिएशन ऑफ दिस टर्म इज 0. बट यहां पर सिर्फ कांस्टेंट नहीं है, कांस्टेंट के साथ वेरिएबल भी लिखा हुआ है, इसलिए कांस्टेंट को एज इट इज यूटिलाइज करा, 2 बाहर यूटिलाइज कर लिया, बाकी करेंगे बेटा इज इट dx / dx, इज इट कम्स आउट टू बी 1. तो कैन वी से दैट y इज इक्वल टू अगर 2x है एंड वी हैव टू डिफरेंशिएट y विद रिस्पेक्ट टू x, देन द आंसर कम्स आउट टू बी 2. ये भी प्रोसेस तब होगा जब वेरिएबल की सिंगल पावर होगी. फॉर एग्जांपल y की वैल्यू दे रखी है 5x. सो टेल मी
The differentiation of y with respect to x कितना आएगा? Is it 5 only? Suppose y is equal to minus 3x दे रखा है. Tell me, is it the differentiation of y with respect to x as minus 3? So, अगर आपको वेरिएबल की सिंगल पावर दे रखी है तो आपने उसको 1 बनाना है और उसके साथ जो भी कांस्टेंट होगा उसको आपने एज इट इज यूटिलाइज कर लेना है. तो जल्दी से पहले चारों जो तीन चार रूल्स हमने डिस्कस करे उनको दोबारा डिस्कशन करते हैं उसके बारे में. जो फर्स्ट रूल मैंने लिखा था उसके अंदर था अगर y इज इक्वल टू x पावर n, x की कोई भी पावर दे रखी है तो आपने क्या करना है, पावर को आगे लेकर आना है एंड देन उस पावर में से एक सबट्रैक्ट कर देना है, माइनस कर देना है. और आपको क्लियर हो चुका है बेटा कि व्हेन y इज इक्वल टू x वी हैव टू डिफरेंशिएट y विद रिस्पेक्ट टू दिस x. अगर y इज इक्वल टू t होता देन वी विल डिफरेंशिएट y विद रिस्पेक्ट टू t. सो दैट्स अ डिफरेंस. सो आफ्टर दैट द सेकंड पॉइंट वाज क्या था, उसके अंदर हमने डिस्कस करा कि अगर कोई भी कांस्टेंट टर्म होती है उसके साथ कोई वेरिएबल नहीं होना चाहिए. If we have any constant term, just like this one, y is equal to 2, and we have to differentiate this one, then the differentiation of the constant term is always comes out to be the 0. And when the single power of any variable is given to us, if the single power is there, then the differentiation of beta point kya hai? आप इसको properly इसमें में भी लिख सकते हो, but अगर आपको पता है, frequently हम utilize जब इनको करते जाएंगे, so you are able to write it directly, that is when the single power is given to us, then the differentiation of that is 1. So yahan par maine usko utilize karke dekha, if y is equal to t, the differentiation with respect to t is 1. और फिर हमने दोनों रूल्स को सेकंड और थर्ड रूल को कंबाइन कर दिया. इस रूल के अंदर हमने कांस्टेंट भी यूटिलाइज करा और वेरिएबल की सिंगल पावर भी यूटिलाइज करी. अगर सिंगल पावर है बेटा देन द डिफरेंशिएशन ऑफ दैट, ये याद कर लो, व्हेन y इज इक्वल टू 2x वी हैव टू डिफरेंशिएट y विद रिस्पेक्ट टू x, देन द डिफरेंशिएशन कम्स आउट टू बी 2. एंड मतलब वेरिएबल के साथ जो भी कांस्टेंट दे रखा है उस कांस्टेंट को आपने इस वे में यूटिलाइज कर लेना है. नाउ हम using all the 3-4 rules हमने यहाँ पर लिखे, इसके बेस पर हम questions discuss करते हैं. For example, एक term given है y is equal to 2x की power 3 plus 5x minus 6. Now this is the y की value दे रखी है 2x का cube plus 5x minus 6 and we have to differentiate y with respect to x. हमें y को x के with respect to differentiate करना है. So tell me how to differentiate. पहले symbol क्या होगा? Is it d by dx of y, that is differentiation of y with respect to the x. So, how to differentiate it? मैंने सारे rule इसके अंदर include कर दिए हैं. पहला rule, जो भी power होती है बेटा वो power आगे आती है. So, 3 into 2, it comes out to be 6 आ गया बेटा. X, 3 है, 3 minus 1, the power comes out to be 2. So, is it becomes 6x का square, clear होगा सबको? Plus 5. Why I'm writing it as 5? क्या बताया था? अगर वेरिएबल की सिंगल पावर हो, then you have to make it 1. उसको आपने 1 बना देना है. 1 बन गया तो बाकी क्या रहेगा? 5. And what's for the 6? Can we say that 6 comes out to be 0? Why 0? Because it is a single constant. इसके साथ कोई वेरिएबल नहीं है. So can I get the answer of dy by dx as 6x square plus 5? Am I clear? इसी को utilize करते हैं एक और क्वेश्चन की फॉर्म में. That is y is equal to minus 3x square plus 6 या minus लिख देता हूं, minus 6x plus 3x की पावर 4 by 5 minus 8 plus 3t. Now I have included each and everything here. So यहां पर सबसे पहले सबके माइंड में क्वेश्चन आता है कि here I have written the two variable, एक तो x लिख दिया और एक t लिख दिया. So now it depends on the question कि हमें y को किसके विद रिस्पेक्ट डिफरेंशिएट करना है. वी हैव टू डिफरेंशिएट y विद रिस्पेक्ट टू x और वी हैव टू डिफरेंशिएट y विद रिस्पेक्ट टू t. देन सपोज आई हैव टू डिफरेंशिएट y विद रिस्पेक्ट टू x, देन हाउ टू राइट इट एज इज dy by dx डिफरेंशिएशन ऑफ y विद रिस्पेक्ट टू x. नाउ टेल मी पावर आगे आएगी. फर्स्ट रूल क्या था? इज इट माइनस 6 इनटू x, पावर में से एक माइनस करना है, 2 minus 1 इट कम्स आउट टू बी 1. माइनस 6 आएगा, क्यों आएगा बेटा? क्योंकि वेरिएबल के सिंगल पावर है तो कांस्टेंट एज इट इज यूटिलाइज होता है. प्लस चाहे पावर है, पावर भी एज इट इज यूटिलाइज होनी है. इज इट 3 इनटू 4 बाय 5, 3 है बेटा, पावर नीचे आई दैट इज 4 बाय 5, x की पावर इज इट 4 बाय 5 माइनस 1.
माइनस इज इट जीरो वाई जीरो क्योंकि कॉन्स्टेंट है जीरो आएगा एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट दिस पार्ट इज ऑल्सो जीरो वाई इट इज जीरो अभी हमने डिस्कस किया था कि हम y को डिफरेंशिएट कर रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू x के मतलब y के अंदर चेंजेस कैसे आएंगे जब x के अंदर चेंजेस आएंगे तो बेटा जिस टर्म के अंदर x वेरिएबल ही नहीं है तो डेफिनेटली उस टर्म के अंदर वेरिएशन नहीं आएगा अगर x के अंदर वेरिएशन आ रखा है सो द आंसर इज जीरो हियर सो व्हाट्स द वैल्यू ऑफ dy / dx इज इट -6x -6 plus जो भी इसमें वैल्यू बनती है 12/5 एक्स की पावर -1/5 बाकी टर्म एज इट इज जीरो वैल्यू सो आंसर कम्स आउट बी dy / dx नाउ टेल मी अगर यही सेम इक्वेशन होती एंड आई हैव टू डिफरेंशिएट दिस इक्वेशन विद रिस्पेक्ट टू t तो ये भी जीरो होता ये भी जीरो होगा बेटा ये भी जीरो होगा ये भी जीरो होगा सो सिर्फ यही काम करेगा So can we say that in that case when I'm differentiating y with respect to t, तो बाकी सारे x वाले तो छोड़ दो t के विद रिस्पेक्ट करना है अभी रूल लिखा था कि अगर वेरिएबल की सिंगल पावर हो तो वो पावर 1 बन जाती है वो पूरी टर्म 1 बन जाती है सो कैन वी से दैट डी वाई बाई डी टी का आंसर कितना आया 3 आया सो दैट डिपेंड्स अपॉन वेरिएबल कि किस वेरिएबल के विद रिस्पेक्ट आपको उसको डिफरेंशिएट करना है whether we have to differentiate with the x or with the y or with the t and so on so that's for the another rule of this differentiation एक छोटा सा पॉइंट और कंसीडर करते हैं that is called as a double differentiation इस double differentiation के बेस पर बहुत सारे क्वेश्चंस बनेंगे सो पहले जल्दी से एक छोटा सा एस्पेक्ट लिखता हूं the topic is a double differentiation इसको second order derivative भी बोलते हैं Suppose y is equal to given to us as 2x to the power 3 plus 6x plus 9. So I have to differentiate this y with respect to this x, then how to write it as? Is it dy by dx? Tell me the differentiation, the first rule, is it 6x plus square plus 6? I think now it is clear that 6 square is a single variable. Hai. Variable ki power nahi hai. सिंगल पावर है दैट्स व्हाई इट कम्स आउट टू बी 6 और 6 9 का 9 इज अ कांस्टेंट इसका डिफरेंशिएशन कितना आ गया 0 इसको बोलते हैं बेटा फर्स्ट ऑर्डर डिफरेंशिएशन आप इसको ऐसे बोल सकते हो एक बार डिफरेंशिएट करना हमने एक बड़े ऑब्जेक्ट का एक स्मॉल पार्ट कट करा क्या हम उस स्मॉल पार्ट का और आगे पार्ट भी कट कर सकते हैं डेफिनेटली कर सकते हैं तो उसका प्लीज सिंबॉलिक फॉर्म देखना अब दिस इज अ सिंगल ऑर्डर डिफरेंशिएशन एक बार डिफरेंशिएशन अगर हम सेकेंड ऑर्डर डिफरेंशिएशन मैंने अभी आपको बताया d by dx is a single term differentiation of y with respect to x now I'm telling you the double differentiation उसका सिंबल चेक करो सिंबल इज d square upon dx square of y don't get confused कि मैंने d square upon d square x square क्यों नहीं लिखा बट d by dx is a single term स्क्वेयरिंग करना था d square upon dx square please don't write it as d square x square so this is the symbolic form of the double differentiation what's about the triple differentiation the second order third order differentiation is it d square की जगह d cube upon dx cube of y मतलब जब power 3 the next order differentiation हो गया अगर मुझे फोर्थ ऑर्डर डिफरेंशिएशन करना है इज इट डी पावर 4 अपॉन dx पावर 4 इनटू y सो टेल मी मतलब अगर इस डिफरेंशिएशन को दोबारा डिफरेंशिएट कर दिया जाए दैट इज अ सेकंड ऑर्डर डिफरेंशिएशन उसको फिर दोबारा कर दिया जाए थर्ड फोर्थ फिफ्थ सिक्स इसमें में ऑर्डर हो जाता है सो टेल मी हाउ टू डिफरेंशिएट नाउ दिस इक्वेशन पावर आगे आ गई इज इट 12 इनटू x बन गया 6 जो था कांस्टेंट था 0 हो गया सो कैन वी से दैट दिस इज द डबल ऑर्डर डिफरेंशिएशन नाउ अब ट्रिपल ऑर्डर डिफरेंशिएशन द थर्ड ऑर्डर डिफरेंशिएशन अब इसको दोबारा डिफरेंशिएट करना है नाउ टेल मी द डिफरेंशिएशन ऑफ दिस वन कैन वी से दैट सिंगल वेरिएबल आ गया वेरिएबल की पावर 1 आ गई सो कैन वी से दैट आंसर कम्स आउट बी 12 दिस इज द नेक्स्ट ऑर्डर डिफरेंशिएशन नाउ फिर अगर इसको मैं डिफरेंशिएट करना चाहता हूं कैन वी से दैट इट कम्स आउट टू बी 0 इसका मतलब क्या हुआ एक बॉडी थी हमने उसको तोड़ना शुरू करा हमने छोटे पार्ट में डिवाइड करा और छोटा करा और छोटा करा इन दिस वे हम उसको तोड़ते जा रहे हैं फाइनली इट कम्स आउट टू बी 0 सो दैट्स फॉर द सिंगल ऑर्डर ये वाला पार्ट हमारे पार्ट में नहीं है हमने नहीं पढ़ना है हमारे सिलेबस में फर्स्ट ऑर्डर डिफरेंशिएशन है और सेकंड ऑर्डर डिफरेंशिएशन है बहुत इंपॉर्टेंट पैरामीटर आता है जो हमें आगे यूटिलाइज करना है सो दैट्स फॉर द फर्स्ट टू थ्री रूल्स एंड हैविंग द
questions based on these two, three rules. We'll move on to the next two very important rule. One is the multiplication and second is the division. These two rules are very important and bahut jagah par utilize bhi honge. So look at rule number 4, that is the multiplication. Suppose we have y is equal to koi bhi do ya teen terms ka multiplication de rakha hai. Initially I'm taking some general term just like u and v. Where u is any term, v is any term, u, v, z kuch bhi ho sakti hai. Filhal pehle hum isko formula iska discuss karte hain and then we will discuss the numericals based on that. When we have the two terms in the form of multiplication, then how to differentiate it? Definitely these two terms are either in the form of x, means variable chahe x hoga, chahe wo t ho sakta hai, koi bhi problem nahi hai. So here I'm writing it as dy by dx, means ye sare term x ki form mein hai suppose. Now how to differentiate the term which is in the form of multiplication, kaise karna hota hai, check it out. Hame kya karna hai, pehli term ko to as it is chhod dena hai. The first term is as it is, differentiation of second term. मैंने क्या करा? U को as it is रख दिया, V को मैंने क्या कर दिया? Differentiate कर दिया. Is it the differentiation of V with respect to x plus? अब मैंने second term को as it is रख देना है. Now V is as it is and the differentiation of the first term that is du by dx. Once again, when the two terms are given to us as y is equal to uv, the two values are given to us and this is in the form of multiplication. How to differentiate it? Aapne first term as it is rakhni hai, differentiation of the second. Plus, second term as it is, the differentiation of the first. Ab aapko question ki form mein batata hoon, achche se clear ho jayega. For example, y is equal to 3x square plus 8 hai into 5x minus 9. So can you consider the one as u and second as v? If I'll take this one as u, this one as v, rule humne upar likh diya, that is only for your understanding, but aap direct kar sakte ho. So can I have to write this term as dv by dx? Differentiation of y with respect to x, kyunki y depend on this x, kyunki agar x change hoga, to y bhi change hoga. Beta x इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, y डिपेंडेंट वेरिएबल है, क्योंकि y किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, x के ऊपर डिपेंड कर रहा है. Can I say x is a इंडिपेंडेंट वेरिएबल, चेंज हो रहा है, और y क्या है, डिपेंड अपॉन, किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है, x के ऊपर डिपेंड कर रहा है. ओके, लीव दिस पार्ट. सो dy by dx क्या लिखा मैंने ऊपर, u as it is. Can we say that u as it is का मतलब इस पूरी टर्म को मैंने as it is लिख दिया है, मैंने u as it is लिख दिया. Differentiation of v, v को differentiate करना है. Now tell me, 5 है, 5 के साथ x है, x की single power है, variable की power अगर single हो तो वो बन जाता है 1, तो is there become 5 only? 9 is a constant, constant का differentiation 0 होता है. I got this part, unique as it is लिख दिया, v को मैंने differentiate कर दिया, plus का sign. अब v term as it is, जो initially दे रखी थी v term, v term as it is लिख देता हूं, is it 5x minus 9 as it is लिख दिया. Now differentiation of u, अब u को differentiate करना है, how to differentiate this u, पता है सबको, power आगे आएगी, so power आगे आएगी, तो is it 6 into x हो गया, 8 का differentiation क्या होता है, 0, so I got the answer, dv by dx is this one, क्या करा बेटा मैंने, मैंने first term को as it is, अब यहां पर question आता है सबके mind में, कि जरूरी है कि first term को पहले रख के दूसरे को differentiate करना है, the answer is no. आप पहले सेकेंड को डिफरेंशिएट करके फर्स्ट को एज इट इज रख सकते हो और फिर चेंज कर सकते हो. डोंट वरी अबाउट दैट एंड दिस रूल इज नॉट एप्लीकेबल ओनली ऑन द टू पैरामीटर. यहां पर दो की जगह अगर तीन पैरामीटर पर डिस्कस करते हैं क्वेश्चन. फिलहाल फर्स्ट टर्म एज इट इज, डिफरेंशिएशन ऑफ सेकेंड, प्लस सेकेंड टर्म एज इट इज, डिफरेंशिएशन ऑफ द फर्स्ट. सो दैट्स व्हाट द रूल ऑफ दिस मल्टीप्लिकेशन. चलो थोड़ा सा चेंज करते हैं, इसमें हम दो की जगह तीन वेरिएबल यूटिलाइज करते हैं. Suppose we have three variables in this question, just like y is equal to, one is 3x square minus 9, second is 6x power 3 plus 8 into 6x minus 9. Now we have the three variables. आपको सिर्फ अब एक चीज ध्यान रखनी है, हर equation के अंदर एक बार एक term का differentiation हो जाना चाहिए. मतलब क्या बोल रहा हूं, ध्यान से देखना, dy by dx. क्या करता हूं, पहली दो टर्म एज इट इज रखता हूं, थर्ड का डिफरेंशिएट कर देता हूं. फिर क्या होगा सोचो, फर्स्ट और थर्ड एज इट इज रख के सेकंड का डिफरेंशिएट कर देंगे, फिर
सेकेंड और थर्ड एज इट इज रख के फर्स्ट का डिफरेंशिएशन. कैन वी से दैट एक बार मैंने एक एक बार सबका डिफरेंशिएट कर दिया. फॉर एग्जांपल चेक इट आउट, फर्स्ट टर्म मैंने एज इट इज रख दी, इसको मैं यू मान लेता हूं, वी मान लेता हूं, जेड मान लेता हूं. पहले चलो हम फॉर्मूले के बारे में बात करते हैं. इज इट यू वी एज इट इज डी जेड बाय डी एक्स, जेड वाला डिफरेंशिएट हो चुका है, प्लस U or Z as it is differentiation of V, plus बोलो क्या आएगा, Z भी differentiate हो चुका है, V भी differentiate हो चुका है, U रह गया, तो is it V Z as it is differentiation of U. Now tell me, is it dy by dx according to this equation U and V as it is, U and V as it is means 3x square minus 9, okay, 6x cube plus 8 as it is, differentiate of differentiation of z, z का differentiation बोलो, x आ गया, single power i तो 1 बन गया, so z, x 6 only, 9 का differentiation 0 होता है, plus का symbol, मैंने z को differentiate कर दिया, अब क्या था, u और z as it is, u and z as it is it 3x square minus 9 as it is, 6x minus 9 as it is, u and z is as it is, v को differentiate करना है, how to differentiate it, power आगे आएगी, first rule, power आगे आएगी, तो z become 18 into x square, 8 का differentiation 0, because z is a constant term, okay, हमने v को differentiate कर दिया, now third rule में क्या था, v और z as it is, v और z as it is it 6x cube plus 8 as it is, 6x minus 9 as it is, and the differentiation of this part, इसको कैसे differentiate करें, is it, tell me, is it 6 into x or 9 once again comes out to be 0, so that's what the concept of the multiplication, when 2 variable, 3 variable, 4 variable, whatsoever the variable is given to us, आपको सिर्फ एक चीज ध्यान रखनी है, एक बार सबका differentiate होना चाहिए बेटा. एक बार z का डिफरेंशिएट हो गया, एक बार v को डिफरेंशिएट कर दिया हमने, एक बार u को डिफरेंशिएट कर दिया, और बाकी टर्म क्या रहेगी, as it is रहेगी. Then move on to the another very important parameter, the differentiation of the parameter in the terms of divisions. For example, अब आपको टर्म लिख रहा हूं u by v. Just like in the previous one, मैंने लिखा था u into v, now I'm using it as u divided by v. So again a formula based on that, look at the board very carefully. Suppose again this u and v is in the form of x, मतलब यहां पर वेरिएबल क्या है, x है, am I clear? So can we say that dy by dx आ गया, यहां पर उसका कॉन्सेप्ट क्या है, कैसे यूटिलाइज करना है, जो टर्म डिनोमिनेटर में होगी आपने उसका स्क्वायर कर देना है. बच्चा अगर टर्म इज गिवन टू अस इज इन द डिनोमिनेटर, आपने इसका स्क्वायर कर देना है, सेम प्रोसेस है ऊपर, डिनोमिनेटर वाली टर्म एज इट इज, डिफरेंशिएशन ऑफ न्यूमिनेटर दैट इज du बाय dx, अपर टर्म का डिफरेंशिएशन होता है, जस्ट लाइक प्रीवियस केस. बस द ओनली डिफरेंस इज पिछले टॉपिक में हमने प्लस लिखा था, यहां पर हम क्या लिख रहे हैं, माइनस, माइनस न्यूमिनेटर एज इट इज डिफरेंशिएशन ऑफ डिनोमिनेटर. नाउ द ओनली डिफरेंस हियर, मैंने आपको बताया पिछले टॉपिक में आप कोई भी टर्म को आगे पीछे लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं, बट नॉट इन दिस केस. यहां पर पहली टर्म हमेशा डिनोमिनेटर एज इट इज, अपर टर्म का डिफरेंशिएशन माइनस अपर टर्म एज इट इज डिफरेंशिएशन ऑफ द लोअर टर्म और द डिनोमिनेटर ही रहेगा, आप इसको इंटरचेंज नहीं कर सकते हैं. सो वी आर गोइंग टू डिस्कस अ क्वेश्चन बेस्ड ऑन दैट. द न्यूमेरिकल इज 5x स्क्वायर प्लस 9 अपॉन 6x प्लस 8 ही गिवन है, सो कैन आई कंसीडर द फर्स्ट वन एज u एंड डिनोमिनेटर वन एज v. Now tell me how to write this one. Can I have to write this one as dy by dx as, हाँ जी बेटा, सबसे पहला पॉइंट क्या था, जो भी डिनोमिनेटर में होगा उसका स्क्वायर कर दो. स्क्वायर मींस इज इट 6x plus 8 का स्क्वायर कर देना आपने. इज इट क्लियर? स्क्वायर कर दिया. नाउ डिनोमिनेटर टर्म एज इट इज, हियर आर डिनोमिनेटर, तो इज इट 6x plus 8 मैंने एज इट इज लिख दिया, डिनोमिनेटर वाली टर्म एज इट इज लिख दी. Differentiation of the upper term, numerator का differentiation, हाँ जी बेटा, is it 2 आगे आएगा, first rule, is it become 10x, 9 का differentiation 0 होता है, so this part is over, आगे minus का symbol. अब numerator as it is, u as it is, ये u है बेटा, इसको हमने as it is लिखा, is it 5x square plus 9, ये as it is आया,
एंड द डिफरेंशिएशन ऑफ डिनोमिनेटर, इसका डिफरेंशिएशन बोलो, फिर x आ गया, पावर 1 है, अगर पावर 1 है तो डेफिनेटली इट कम्स आउट बी 6, बट आप इसको प्रॉपर वे में भी शो कर सकते हो, जस्ट लाइक y इज इक्वल टू 6x है, कैन बी सेड अगर कुछ नहीं है तो पावर क्या है 1 है. How to utilize this one? Differentiate कैसे करो इसे? dy by dx. आपको क्या बताया? Power आगे आती है. Power आगे आएगी तो is there 6 into 1 as it is? x. Power में से 1 minus कर देना होता है. Can we say that x की power 0 होगी? x की power 0. Anything power 0, 1 होता है. So answer बोलो कितना है? It comes out to be 6. No doubt आपने इसको इतना lengthy नहीं बनाना है. बस simply सोचना है कि अगर power single power है, positive में है. But अगर ये minus हुआ, then this is not answer. Am I clear? So, इस चीज को ध्यान में रखना है. So, अगर सिंगल पावर दे रखी है, so the answer is directly you can write it as the 6. तो मैंने बार-बार इस क्वेश्चन के अंदर इसको स्पेल में लिख रहा हूँ. So, this is the division rule. Once again, how to solve this one? आपने सबसे पहले denominator का स्पेयर करना है. Denominator as it is, numerator का differentiation minus numerator as it is, differentiation of the denominator. So, that's about the concept of the differentiation of the division part. This is the chain rule. That's again a very important one. Look at the board very carefully how to use this chain rule. For example, a term is given to us as it's like y is equal to 2x square plus 9 ki power de rakhi hai 5. Now we have to differentiate this. Now in this case, we have to apply the chain rule. Check it out. Kaise apply hona hai? Definitely we have to differentiate y with respect to x. So सबसे पहला पार्ट क्या होता है? आपने पावर को सॉल्व करना होता है. The power comes ahead, 5 आ गया है बेटा. Is that become 2x square plus 9 की पावर कितनी होगी? 4 होगी क्योंकि 5 एक माइनस कर दिया. But now look at this topic very carefully. बेटा differentiate तो सिर्फ पावर को यूटिलाइज करा, हमने तो अभी सिर्फ पावर को ही यूज करा, इस टर्म का differentiate तो हुआ ही. So, ऐसे क्वेश्चन में क्या करना है? Into का सिंबल लगाया, पावर जो भी है छोड़ दो, पावर को नहीं देखना, उस पावर के साथ जो भी टर्म होगी मल्टीप्लाई, और फिर आपने उस टर्म को दोबारा डिफरेंशिएट करना है. कैन वी से दैट इस टर्म का डिफरेंशिएट कितना हुआ? 2 आगे आएगा, सो इट कम्स आउट टू बी 4x. सो द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन इज dy / dx. बेटा इस 4x को अगर मैं आगे लिखता हूं, इज इट 20x into 2x square plus 9 की पावर 4, इसको हम बोलते हैं बेटा चेन रूल. ऑटोमेटिकली आपको समझ आ जाएगा करेगा, जस्ट लाइक y इज इक्वल टू रूट 4x माइनस 7 गिवन है, एंड यू हैव टू डिफरेंशिएट y विद रिस्पेक्ट टू x. कैन आई राइट दिस टर्म एज 4x माइनस 7 की पावर 1/2 लिख सकता हूं? नाउ आई हैव टू डिफरेंशिएट इट विद रिस्पेक्ट टू x. Is it dy by dx? Okay, tell me, power क्या होगा? Power आगे आएगा, 1/2 आगे आ गया बेटा. First rule लगा रहा हूँ, 4x minus 7 आया, power में से एक minus करा. अब सोचो, ये तो बेटा power ही हमने use करी, अभी इस term को तो differentiate कराई नहीं, तो आपने क्या करना है? Into लगाना है, and then leave that power whatsoever is given to us. अब आपने इस term को differentiate करना है. So 4x minus 7 का differentiate, x आ गया, single power आ गई, आपको पता है उसका differentiation कितना होगा? 4. So this is the actual answer of this numerical. So can we say that this is the chain rule? आपको हर term को differentiate करना है. तो यहाँ पर सिर्फ पहले power utilize हो रही है, power को utilize करके उसके अलावा जो भी बचेगा बेटा variable जो होगा उसको आपने दोबारा differentiate करना है. This is called as a chain rule. Now we are going to discuss a very important parameter of this differentiation, जो हम kinematics के अंदर maximum utilize करेंगे. We have discussed about the single order, second order, third order differentiation. मतलब अगर आपने एक बार differentiate करा, this is the single order. First order differentiate बोलते हैं. अगर आपने उसी equation को दोबारा कर दिया, तो this is the double order. अब ये double order, third order कहाँ पर utilize होते हैं? Look at the board very carefully. आपने नाइन्थ के अंदर टॉपिक पढ़ा था स्पीड, वेलोसिटी, एक्सेलरेशन. Am I clear? आपने पढ़ा था कि वेलोसिटी इज द रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट, द रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट. ओके, टेल मी वेलोसिटी क्या होती है? वेलोसिटी इज डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम. ये आपने नाइन्थ में पढ़ा था. अब इसको थोड़ा सा इसकी नोटेशन चेंज कर रहा हूं. v इज इक्वल टू ds / dt. आप पढ़ते थे द रेट ऑफ चेंज, rate of change of displacement, या rate of change in displacement is called as, क्या बोलते थे उसको? velocity बोलते थे. आज हमने क्या पढ़ा?
कि रेट ऑफ चेंज को हम डिफरेंशिएशन बोलते हैं। तो आज के बाद हम किस वे में इसको मेंशन करा करेंगे, v इज इक्वल टू डी एस बाय डी टी। नाउ व्हाट इज द मीनिंग ऑफ डी एस बाय डी टी? कैन वी से दैट डी एस बाय डी टी का मतलब द रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट विद रिस्पेक्ट टू टाइम। सो आज के बाद हम वेलोसिटी का सिंबॉलिक फॉर्म लिखा करेंगे डी एस बाय डी टी। एक ही बात है बेटा, उसको हम एस बाय डी टी लिखते होते थे। This is the instantaneous value, that is v is equal to ds by dt. The rate of change of displacement is called velocity. Can we say that? मैंने अभी इसको चलो एक simple term लिखता हूँ. Suppose the displacement t is given to us as t power 4 plus 3t plus 1. मुझे displacement दे रखा है और मुझसे पूछा जाता है कि you have to calculate the value of velocity. अब दिमाग में आपको क्या रखना है? कि वेलोसिटी इज डीएस बाय डीटी, मतलब अगर मैं डिस्प्लेसमेंट को टाइम के विद रिस्पेक्ट डिफरेंशिएट कर दूं, सिंगल ऑर्डर डिफरेंशिएट कर दूं, देन दैट डीएस बाय डीटी इज कॉल्ड, उसको क्या बोलते हैं, वेलोसिटी बोलते हैं। चलो चेक करते हैं। एस की वैल्यू दे रखी है, स्टैंड्स फॉर द डिस्प्लेसमेंट, द वैल्यू इज हियर। सो आई एम गोइंग टू डिफरेंशिएट एस विद रिस्पेक्ट टू टी। सो टेल मी द डिफरेंशिएशन। टी पावर 4, पावर आगे आएगी बेटा, इज इट 4 t cube plus single variable आगे होता, पता आपको कितना होता है 3। So can we say that I got the answer of ds by dt as 4t cube plus 1। और मैंने भी क्या लिखा कि the ds by dt का मतलब होता है differentiation of s with respect to t। और क्या लिखते हैं इसको, क्या बोल सकते हैं हम, rate of change, क्या rate of change of s with respect to t। तो याद रहेगा रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट विद रिस्पेक्ट टू टाइम को क्या बोलते हो, वेलोसिटी बोलते हो। सो कैन वी से दैट वी गॉट द आंसर ऑफ द वेलोसिटी एज 4t क्यूब प्लस 3। मतलब अगर आपको डिस्प्लेसमेंट दे रखा है, आपसे वेलोसिटी पूछी जा रही है, तो आप उस डिस्प्लेसमेंट को डिफरेंशिएट कर दोगे विद रिस्पेक्ट टू t। डिफरेंशिएट करके जो आंसर आएगा बेटा, दैट इज इक्वल टू द वेलोसिटी। So I got the answer of velocity. Now tell me, acceleration क्या थी? Can we say that acceleration the change in velocity upon time होती थी? आप पढ़ते भी थे, the rate of change of velocity is called acceleration. Rate of change. तो आज के बाद इसका symbol change करते हैं, इसको लिखा करेंगे हम dv by dt. What's the name of dv by dt? dv by dt stands for rate of change. किसमें change आया? Rate of change in velocity with respect to time. Or can I say that differentiation of velocity with respect to time को हम क्या बोलते हैं? Acceleration. ये मैंने बेटा velocity निकाल रखी है. Differentiate करो इस velocity को with respect to t. क्या लिखूँ इसको? Is it dv by dt? Differentiation of velocity with respect to time. Or क्या लिखते हैं इसको? Rate of change of velocity with respect to time. दोबारा differentiate करो. Can we say that दोबारा differentiate करो क्या मैंने? Is it 12 into t square? This is the answer of dv by dt. मैंने भी क्या बोला? The differentiation of velocity is called as acceleration. So I got the answer of acceleration. So इससे क्या difference, क्या पता चला बेटा? कि अगर हमें displacement दे रखा है, please listen very carefully. If the displacement is given to us and we have to find out acceleration, मैं क्या करता हूँ? पहले उसका single order differentiate कर दिया. जब मैंने उसको एक बार differentiate करा, जब मैंने s को एक बार डिफरेंशिएट करा, then the single order differentiation of displacement is called velocity. अब मेरे पास velocity आ गई है। फिर मैंने क्या करा? In order to get the value of acceleration, मैंने velocity को दोबारा डिफरेंशिएट कर दिया। Can I say this is the second order differentiation? Look at the word very clearly. Can I write the term as a is equal to dv by dt? Clear? Can I also write acceleration as d square upon dt square into s? So check it out. क्या लिखा मैंने? S है displacement. S से velocity बनानी है, तो उसको single differentiate कर दो. One order differentiation होगा. अगर मैं displacement को एक बार differentiate करूँ, तो मेरे पास किसकी value आएगी बेटा? Then I got the answer of velocity. अगर मैं इसी displacement का, this is the first order differentiation. अगर मैं इसी इक्वेशन का सेकंड ऑर्डर डिफरेंशिएट करूं, सेकंड ऑर्डर का मतलब d स्क्वायर अपॉन dt स्क्वायर, बता रखा है तुम्हें सेकंड ऑर्डर को कैसे लिखते हैं।
अगर मैं इसी डिस्प्लेसमेंट का सेकेंड ऑर्डर डिफरेंशिएट करता हूं देन दैट विल गिव मी द वैल्यू ऑफ एक्सेलरेशन. वंस अगेन द सिंगल ऑर्डर डिफरेंशिएशन ऑफ डिस्प्लेसमेंट, अगर एक बार डिफरेंशिएट करूंगा तो वेलोसिटी बन जाएगी. एंड द डबल ऑर्डर या सेकेंड ऑर्डर डिफरेंशिएशन ऑफ डिस्प्लेसमेंट इज कॉल्ड एक्सेलरेशन. तो दो स्टेप हो गया, अगर मैं डिस्प्लेसमेंट को डिफरेंशिएट करा तो वेलोसिटी बन गई, अगर मैं वेलोसिटी को डिफरेंशिएट करूंगा तो क्या बन जाएगा, एक्सेलरेशन बन जाएगी. जो हम बार बार यूटिलाइज करेंगे, इक्वेशन डिस्कस करते हैं, ये टर्म क्लियर हो जाएगी. हाउ टू फाइंड आउट दिस डिस्प्लेसमेंट, सॉरी वेलोसिटी एंड एक्सेलरेशन. फॉर एग्जांपल इक्वेशन इज गिवन टू अस एज डिस्प्लेसमेंट s इज इक्वल टू 3t^5 - 8t. फाइंड आउट द एक्सेलरेशन ऑफ द बॉडी. डिस्प्लेसमेंट गिवन है, सिंपल सा कांसेप्ट. आप क्या कर दो, पहले सिंगल टाइम डिफरेंशिएट करो, सिंगल ऑर्डर डिफरेंशिएट, डिफरेंशिएशन ऑफ s विद रिस्पेक्ट टू t. अब ये विद रिस्पेक्ट टू x या कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि डिस्प्लेसमेंट सॉरी वेलोसिटी होती क्या, द रेट ऑफ चेंज ऑफ डिस्प्लेसमेंट. द डिस्प्लेसमेंट विद रिस्पेक्ट टू टाइम ही होता है सर, दैट्स व्हाई वी हैव टू यूज अ टाइम हियर. सो टेल मी द डिफरेंशिएशन, कैन वी से दैट इट इज 15t^4 - 8. पावर सिंगल है तो बन गया 8. सो कैन वी से दैट आई गॉट द सिंगल ऑर्डर डिफरेंशिएट. अब आप इसी को डबल ऑर्डर डिफरेंशिएट करो. डबल ऑर्डर का बेटा सिंपल चेक करो, क्या से लिखते होते हैं, डी स्क्वायर एज इट इज अपॉन डी टी स्क्वायर इनटू एस. मैं दोबारा डिफरेंशिएट कर रहा हूं, सो टेल मी द सेकंड ऑर्डर डिफरेंशिएशन. 4 आ गया, इज इट 60t^3, कांस्टेंट है छोड़ दो, आई गॉट द सेकंड ऑर्डर डिफरेंशिएट. सो द सिंगल ऑर्डर डिफरेंशिएशन ऑफ डिस्प्लेसमेंट, इसको क्या बोलते हैं, वेलोसिटी बोलते हैं. And this is called as a second order differentiation of the displacement. इसको क्या बोलते हैं, acceleration बोलते हैं. तो क्या मैं acceleration को a को या तो मैं dv by dt लिख सकता हूं, a को या मैं क्या लिख सकता हूं, dv by dt, या मैं उसको लिख सकता हूं d square s upon dt square. The differentiation of velocity with respect to time is called acceleration. The rate of change of velocity is called acceleration. Or the double differentiation of the second order differentiation of displacement is called acceleration. Bata ye sabse important aspect jo hum bar bar utilize karenge ki agar aapko displacement de rakha hai, velocity nikalni hai to ek bar differentiate kar do, agar aapko displacement se acceleration nikalni hai so we have to use the second order or the double order differentiation. And by utilizing this one we got this term. So based on this one, थोड़ा सा और चेंज करते हैं इसको. पूरी लेवल जो है that is based on the two types of motion. One is called as the linear motion and second is called as a angular motion. यहाँ पर बड़ा हम जो भी term utilize करते हैं, आप सब ने three equations of motion पढ़ी थी, accelerated motion पढ़ी थी. The three equation goes v is equal to u plus at, s is equal to ut plus half at square. And the third equation goes v square minus u square is equal to 2as. These are the equations of accelerated motion, or you can say that these are the equations of linear motion. When body line mein move karti hai, straight line mein move karti hai, then we have to use these parameters. Yaad hoga, u stands for the initial velocity, v stands for the final velocity, a is the linear acceleration, s is the displacement, and so on. This is the concept of कौन सा motion है बेटा, ये linear motion है. मतलब जब body line में move करेगी, then having the initial velocity u, v, accelerate हो रही है, whatsoever the terms are given to us, this is the concept of the linear motion. सोचो अगर यही linear motion में की जगह body circle में move करना शुरू करे, body A से B पर जा रही है, जैसा पहले यहाँ पर मैं बनाया, suppose body A से B पर जा रही है. And the body is moving from A to B linearly, then we have to use these equations, we have to use these parameters, because the body is moving in a straight line. But jab body jab circle mein move karti hai beta, then the linear motion is changes as angular or circular motion bolte hain. Jab body linear se angular motion mein aati hai to ye sare ke sare parameters change ho jate hain, aur wo parameters change kisme mein hote hain, जब बॉडी ए से बी पर जाती है, यहां पर बॉडी अगर ए से बी पर गई लीनियरली तो उसको बोलते हैं लीनियर डिस्प्लेसमेंट. बट अगर बॉडी ए से बी पर जा रही है सर्कल के अंदर तो उसको बोलते हैं एंगुलर डिस्प्लेसमेंट. द डिस्प्लेसमेंट इन द फॉर्म इन द टर्म्स ऑफ एंगल, दिस इज द लीनियर डिस्प्लेसमेंट, दिस इज द एंगुलर डिस्प्लेसमेंट.
So today we are going to change the linear motion into the angular motion as U stands for initial linear velocity. But इसको बहुत डिटेल में पढ़ेंगे इन द चैप्टर सर्कुलर मोशन. कुछ डिफरेंशिएट कर रहा हूं आपको. अगर हम U को इनिशियल लीनियर वेलोसिटी से रिप्रेजेंट करते थे then we will use omega naught. इसको W naught बोलते हैं, वैसे omega naught बोलते हैं, कहते हैं इसको. So W naught here stands for initial angular velocity. मतलब U की जगह हम क्या यूज करा करेंगे, W naught, that is omega naught यूज करा करेंगे. For the V we will use it as omega. U stands for initial linear velocity. Omega naught stands for initial angular velocity. मतलब जब body को linearly move करना है, then it requires, yeah, it is having the two types of velocity. One is the U, second is the V. When the body is moving in a circle, then it is having the two types of velocity. One is the initial angular velocity, and second is the final angular velocity. The next one. The next one is the acceleration. When the body is accelerating in a straight line, तो उसको A से represent करते हैं. जब body circle में accelerate करती है, then instead of writing A, we will use the new symbol, that symbol is called alpha. इसको बोलते हैं angular acceleration. So U अब convert हो चुका है omega naught के अंदर, V convert हो चुका है omega के अंदर, A convert हो चुका है alpha के अंदर. अब रह गया S. S का मतलब होता है linear displacement. Body A से B पर जा रही है, कितना डिस्प्लेसमेंट है S. बॉडी सर्कल में A से B पर जा रही है, तो उसके अंदर जो डिस्प्लेसमेंट होता है उसको हम थीटा एंगल की फॉर्म में रखते हैं. दिस थीटा स्टैंड्स फॉर एंगुलर डिस्प्लेसमेंट. सो ये चार वेरिएबल आज मैंने चेंज करे. व्हेन द बॉडी इज मूविंग इन अ स्ट्रेट लाइन, देन द पैरामीटर्स आर इनिशियल लीनियर वेलोसिटी, इनिशियल फाइनल वेलोसिटी, सॉरी लीनियर फाइनल वेलोसिटी, linear acceleration and the linear displacement. And the body is moving in a circle, then the U converted as omega naught, where omega naught stands for the initial angular velocity, omega final angular speed or velocity, alpha angular acceleration, and theta is the angular displacement. So if I use all these one, can I have the three equations of एंगुलर मोशन एज. में सारी इक्वेशन को, ये तो तीन इक्वेशन आपने पहले भी पढ़ रखी थी, आज हम तीन नई इक्वेशन यूटिलाइज करते हैं. द न्यू थ्री इक्वेशंस आर, v की जगह क्या लिखूंगा, ओमेगा. चेक करो, v नाउ कन्वर्टेड एज ओमेगा इज इक्वल टू u एज ओमेगा नाउ एंड a एज अल्फा इनटू t. दिस इज द फर्स्ट इक्वेशन ऑफ लीनियर मोशन एंड दिस इज द फर्स्ट इक्वेशन ऑफ एंगुलर मोशन. s नाउ s कन्वर्टेड एज थीटा. Theta is equal to U. U stands for initial linear velocity. Omega naught stands for angular initial velocity. T as it is, time as it is, does have alpha t square. A ko maine kisme convert kar diya, alpha t square. Then move on to the third equation. Is it omega square minus omega naught square is equal to alpha theta. तो अब हम 11th के अंदर सिर्फ लीनियर नहीं एंगुलर मोशन भी यूटिलाइज करेंगे. इन द दीज आर द थ्री इक्वेशंस ऑफ द लीनियर मोशन एंड दीज आर द थ्री इक्वेशंस ऑफ द एंगुलर मोशन. सो व्हाई आई एम यूटिलाइजिंग दिस पार्ट, मैंने अभी क्या बोला कि वेलोसिटी इज द लीनियर वेलोसिटी इज द रेट ऑफ चेंज ऑफ लीनियर डिस्प्लेसमेंट. एम आई क्लियर? लीनियर वेलोसिटी इज द रेट ऑफ चेंज ऑफ लीनियर डिस्प्लेसमेंट. What's about the acceleration? Linear acceleration. Rate of change of angular velocity is called angular velocity is called, sorry, linear velocity is called the linear acceleration. Once again, the rate of change of linear displacement is called linear velocity. The rate of change of linear velocity is called linear acceleration. अब अगर मुझे इसको angular की form में लिखना है, v now converted as omega. S now converted as theta. So can I say, just like velocity is the rate of change of the linear velocity is the rate of change of linear displacement, angular velocity is the rate of change of angular displacement. A dv by dt ka A kya ban chuka hai? Alpha. V ko kya likhte hote hain? Omega. Tell me, linear acceleration is the rate of change of linear velocity and angular acceleration is the rate of change of angular velocity, because we have so many numericals based on that. जैसे मैंने अभी आपको बताया कि अगर आपको displacement दे रखा हो, उसको एक बार differentiate करोगे तो velocity आ जाएगी.
और अगर उसको दोबारा डिफरेंशिएट करोगे तो क्या आएगी, एक्सेलरेशन आएगी। अब न्यूमेरिकल्स के अंदर अगर हमें थीटा दे रखा है, थीटा का मतलब क्या दे रखा है, हमें एंगुलर डिस्प्लेसमेंट दे रखा है, एंड वी हैव टू फाइंड आउट एंगुलर वेलोसिटी, क्या करेंगे, द रेट ऑफ चेंज ऑफ एंगुलर डिस्प्लेसमेंट इज कॉल्ड एंगुलर वेलोसिटी। तो हम उस थीटा को एक बार डिफरेंशिएट करेंगे तो ओमेगा आएगा, और अगर उसको डबल डिफरेंशिएट करेंगे देन आई विल गेट द आंसर ऑफ अल्फा। सो दैट्स फॉर द कंपैरिजन बिटवीन द लीनियर एंड द एंगुलर मोशन। अदर रूल्स जस्ट लाइक हाउ टू डिफरेंशिएट द लॉग टर्म, फॉर एग्जांपल y इज इक्वल टू लॉग x इज गिवन टू अस एंड वी हैव टू डिफरेंशिएट log x with respect to y, so once again the symbol is dy by dx, याद रखना है आपको log का differentiation क्या होगा, log x का differentiation होता है बेटा 1 by x, y is equal to log x, log y, log t, whatsoever the term is given to us, तो log वाली जो भी term होगी तो उसका differentiation कितना होगा, 1 by x होगा। Similarly term आती है y is equal to e power x, exponential term होते हैं। The differentiation of this exponential term इसको differentiate नहीं कर सकते हम, इसके differentiation as it is रहता है। Means if you want to differentiate exponential term utilize नहीं होगा, but still you should have the knowledge of that। अगर आपको simple एक term दे रखी है in the form of exponential तो the differentiation is as it is, इसको change नहीं करने हैं। अगर log में कोई term दे रखी है तो log term का differentiation, suppose y is equal to log x है, log t है, कुछ भी है, so dy by dx comes out to be 1 by x। Then move on to the very last part, that is a differentiation of the trigonometric term. For example, trigonometric means sine, cos, tan and so on. Suppose y is equal to sine x and I have to differentiate this sine x with respect to y. So the symbol is dy by dx. So yaad rakhna beta, sine ka differentiation cos x hota hai. Ek chota sa point include kar raha hu. Suppose the term is given to us as y is equal to sine theta. Now we have to differentiate y with respect to theta. Differentiation of y with respect to x. Agar main isko theta ke with respect differentiate karun, is it dy by d theta? So the answer comes out to be cos theta. So filhal aapko check karna hai, agar x hai, to variable dy by dx rahega. Agar theta hai, then the variable comes out to be dy by d theta. तो साइन का डिफरेंशिएशन याद रखना बेटा कॉस थीटा होता है। सिमिलरली कॉस का डिफरेंशिएशन थीटा आ गया बेटा, तो मुझे यहां पर क्या लिखना है, इज इट डी वाई बाय डी थीटा। याद रखना बेटा साइन का डिफरेंशिएशन होता है कॉस थीटा, और कॉस का डिफरेंशिएशन होता है माइनस साइन थीटा। देन वाई इज इक्वल टू टैन थीटा। Again, can I have to write dy by d theta because there the theta is there. So, मतलब बस इसको ध्यान रखना, अगर x है तो x लिखा जाएगा यहाँ पर dy by dx, और अगर theta है then we have to write it as theta. So, can we say that dy by dx tan के differentiation जो होती है बेटा, that is sec square theta. So, that's for the three. वैसे mainly ये first two जो है वो maximum cases के अंदर utilize होंगे, that is sine का differentiation cos होता है, और cos का differentiation minus sine होता है, tan का differentiation जो होता है बेटा that is sec square theta. So that's about the differentiation of these trigonometric entities. So these are the rules for the differentiation. Now we will use these rules for the numerical portion. So in my next lecture we will discuss the questions based on this differentiation. So till that please ये सारे के सारे rules clear करने हैं आपने, अगर ये rules clear होंगे then you are able to